हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू कार ज्ञान नंबर 1 चैनल में आपका स्वागत है। हम लेकर आए एक वीडियो मेरी पहले मिसफायर पर, अब ये वीडियो दूसरी मिसफायर पर, उसका भी इसमें लिंक डाल दूंगा। पूरी वीडियो में देखना मिसफायर किस तरह चेक करें। उस वीडियो में ये बताया गया है, इस वीडियो में बताया गया है मिसफायर बढ़ने पे इंजेक्टर काम करना क्यों छोड़ देता है। तो फ्रेंड, जब हमारा मिसफायर बढ़ता है, जिस सिलेंडर का मिसफायर बढ़ रहा है उस सिलेंडर का जो इंजेक्टर लगा हुआ है, चाहे सीएनजी का या पेट्रोल का, वो इंजेक्टर ईशू बंद कर देता है। और फ्रेंड, इस वीडियो में आप मेरे को कमेंट में बताना जो हमारा मिसफायर है ईशू कहाँ से कनेक्ट करता है, कहाँ से कंट्रोल करता है, कैसे पता लगता है ईशू को। मेरी जो 4 सिलेंडर 6 सिलेंडर या 3 सिलेंडर गाड़ी है उसका जो मिसफायर बढ़ रहा है कौन से सिलेंडर से बढ़ रहा है, कैसे पता करता है इस वीडियो में ये कमेंट में बताना। इस वीडियो को आप देखना। हम गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट होने के बाद हमारा इंजेक्टर, जैसे ही हमारा मिसफायर बढ़ता है इंजेक्टर काम करना छोड़ देता है। तो हमारा जो इंजेक्टर 3 नंबर है वो काम करना छोड़ेगा, 3 नंबर का ही मिसफायर बढ़ेगा इसका। अब हमारा मिसफायर बढ़ रहा है 3 नंबर सिलेंडर का, जैसे वो यहाँ दिख रहा है 34 हो गया है। तो जैसे कि और बढ़ेगा हमारा मिसफायर तो हमारा इंजेक्टर वो 3 नंबर काम करना छोड़ देगा, सीएनजी भी और पेट्रोल भी दोनों। तो अभी हमारी गाड़ी सीएनजी पर है और देखो इंजेक्टर ने काम करना छोड़ दिया। तो अब हम पेट्रोल पे करते हैं गाड़ी को। ऊपर हमारे पेट्रोल के इंजेक्टर है, और अब हमने गाड़ी पेट्रोल पे करी तो पेट्रोल पे इंजेक्टर भी काम कर रहे हैं। तो कुछ देर बाद हमारा जो 3 नंबर है इंजेक्टर वो बंद हो जाएगा और काम नहीं करेगा, क्योंकि हमारा मिसफायर बढ़ता है तो इंजेक्टर का जो फ्यूल है उसे ईसीयू बंद कर देता है, क्योंकि हमारा जो फ्यूल है वो बेकार होएगा, ख़राब होएगा इसलिए। और जो हमारा मिसफायर है ईसीयू को कहाँ से पता लगता है ये आपको ऊपर छोड़ूंगा इस वीडियो में। तो 3 नंबर जो इंजेक्टर है वो काम करना छोड़ दिया है, तो मिसफायर बहुत ज़्यादा बढ़ गया 196, और 3 नंबर इंजेक्टर काम करना भी छोड़ दिया। तो मिसफायर जैसे बढ़ता है तो इंजेक्टर को बंद कर देता है ईसीयू। तो किस कारण बढ़ रहा है इसका मिसफायर, ये चीज़ अब हम चेक करेंगे। इसकी हम 2 नंबर और 3 नंबर लीड को हटाते हैं, क्योंकि हमारा 3 नंबर में मिसफायर बढ़ रहा है तो इसकी लीड को हटा देते हैं 3 नंबर को, और 3 नंबर प्लग को खोलेंगे। इस 3 नंबर प्लग को खोलेंगे, 2 नंबर प्लग को खोलेंगे। ये 2 नंबर प्लग है हमारा, इसको भी खोलते हैं, और 3 नंबर को भी खोलेंगे। और ये 3 नंबर है, इसको भी खोलते हैं। इस 3 वाले प्लग को हम निकालते हैं। जो ये 3 नंबर प्लग है काम ही नहीं कर रहा, और ये वाला हमारा 2 नंबर है। देखो इसमें फर्क देखो, ये जो 2 नंबर है ये काम कर रहा है, ये 3 नंबर काम ही नहीं कर रहा। तो इसके प्लग चेंज करके देखते हैं। पहले हमारे पे काफी प्लग पड़े हैं, हम एक प्लग को यहाँ से लेते हैं सिर्फ चेक करने के लिए। तो ये प्लग हमारा ठीक लग रहा है, तो हम इस प्लग को लगाते हैं अभी फिलहाल। तो 2 नंबर को भी लगा देते हैं, हमने 3 नंबर भी लगा दिया है, 2 नंबर भी कसते हैं इनको। अब 2 नंबर को भी कसेंगे। फाइनली एक बार टाइट कर लेते हैं, इसको फाइनली टाइट करते हैं, और अब इनके लीडों को भी लगा देते हैं 3 नंबर और 2 नंबर। को कर लेते हैं स्टार्ट।
गाड़ी हो गई स्टार्ट। जैसे ही हमारा जौन से सिलेंडर में मिसफायर बढ़ रहा था और उसी सिलेंडर का हमारा इंजेक्टर सीएनजी भी पेट्रोल भी इशू बंद कर रहा था। और अब हम देख रहे हैं तो हमारा मिसफायर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। प्लग हमने चेंज कर दिया, लेकिन हमें पता है प्लग ही खराब है। अब एक बार हम भी कंफर्म करते हैं। हमारा 3 नंबर सिलेंडर का मिसफायर बढ़ रहा था और 3 नंबर सिलेंडर का अब मिसफायर नहीं बढ़ रहा। तो मिसफायर नहीं बढ़ेगा तो हमारा इंजेक्टर भी काम बढ़िया करेगा, और मिसफायर बढ़ेगा हमारा इंजेक्टर काम करना छोड़ देगा। ईशू उस इंजेक्टर को बंद कर देगा सप्लाई, क्योंकि बोलेगा ईशू तो तेरा फ्यूल नहीं जा रहा है, वेस्ट जा रहा है, तेरा फ्यूल जा रहा है वेस्ट, इसलिए मैं इसे बंद ही कर दूँ ने। इसलिए ईशू से ऑटोमेटिक बंद कर देता है, क्योंकि आजकल की गाड़ी बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी हो गई, स्मार्ट हो गई, इसलिए ईशू उस इंजेक्टर को बंद कर रहा था जिसका मिसफायर बढ़ रहा था। अब मिसफायर नहीं बढ़ रहा तो हमारे इंजेक्टर बराबर काम कर रहे हैं, सीएनजी के बराबर अच्छे काम कर रहे हैं, और मिसफायर कोई से भी सिलेंडर का नहीं बढ़ रहा। लेकिन इसका 3 नंबर सिलेंडर का मिसफायर बढ़ रहा था, अब नहीं बढ़ रहा। और अब हम एक बार पेट्रोल पे भी कर लेते हैं, क्योंकि सीएनजी पे हमारा कंफर्म हो गया है, तो पेट्रोल पे करते हैं। तो हमारा पेट्रोल पे हो गया, तो पेट्रोल के इंजेक्टर बढ़िया काम कर रहे हैं। और पहले 3 नंबर इंजेक्टर बंद हो रहा था और मिसफायर बढ़ रहा था जब ही इंजेक्टर बंद हो रहा था, ईसीयू बंद कर रहा था वो। तो अब हमारा इंजेक्टर परफेक्ट काम कर रहे हैं। इस वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा, मिसफायर बढ़ने के बाद हमारा जो इंजेक्टर है वो काम नहीं करता। तो ऐसा नहीं है कि इंजेक्टर ख़राब हो गया कि चेक करा डाटा एनालाइज में जाके वो इंजेक्टर काम नहीं कर रहा, 3 नंबर 4 नंबर 1 नंबर 2 नंबर इंजेक्टर बदल दिया, नया इंजेक्टर लगेगा। अगर वो काम किस कारण नहीं कर रहा ये चीज़ देखो ना। तो इसमें जो कारण था मिसफायर बढ़ रहा था प्लग की वजह से। हमने प्लग चेंज कराए, प्लग हम पे पड़े थे काफ़ी, उसमें से हमने लगा के देखा है चेक करने के लिए। एक बार चेक कर लेते हैं। अब इसमें नए प्लग डाल देंगे और गाड़ी परफेक्ट हो जाएगी, न्यू प्लग लेके डाल देंगे तो मिसफायर नहीं बढ़ रहा। थैंक यू। इस वीडियो में